आखिर हमारे हाथों से इन पटाखों की आवाज कैसे आती है? वेल, हाथों के जॉइंट से आने वाली आवाज को क्रिप्टेशन कहा जाता है। होता कुछ यूँ है, हमारे जॉइंट्स के दरमियान एक फ्लूइड स्नोवियल पाया जाता है जो जॉइंट्स के दरमियान चिकनाट का काम करता है। फिर जब जॉइंट्स में मूवमेंट होती है तो स्नोवियल फ्लूइड में मौजूद गैसेस जैसे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड बुलबुलों की शक्ल में जोड़ों के दरमियान जमा हो जाती है। फिर जब प्रेशर डालने से ये बुलबुले फटते हैं तो ऐसी आवाज आती है।